तो मैंने यहाँ पर फेविक्रिल की क्ले ली हुई है और इसको अच्छी तरीके से हमें मिक्स करना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पर मिक्स कर लेती हूँ इसको। हाथों में थोड़ा सा पाउडर, टेल्कम पाउडर यूज़ करते हुए इसको मिक्स कर लीजिए और सरफेस पे भी थोड़ा सा टेल्कम पाउडर लगा दीजिए ताकि वो चिपके ना। अब मैं यहाँ पर स्टिक की मदद से इसको फैला रही हूँ। तो मैंने यहाँ पर बर्ड का शेप बनाने के लिए कार्डबोर्ड का एक टुकड़ा बर्ड के शेप में काट लिया है और उसको ही क्ले के ऊपर रख के मैं क्ले को कट कर लूँगी। तो क्ले कट करने के बाद उसे अच्छी तरीके से सूखने दें और सूखने के बाद मैं यहाँ पर उसके ऊपर कलर कर रही हूँ। आप कोई भी कलर कर सकते हो। मैं यहाँ पर एक्रेलिक कलर यूज़ कर रही हूँ। तो मेरी सारी बर्ड तैयार हो चुकी है। तो अब हमें चाहिए होगी जूट, रस्सी, बीड और फेदर। तो तैयार है हमारा डोर हैंगिंग। इसको मैंने मिरर के ऊपर लगाया है, वॉल के ऊपर भी लगा सकते हो। तो आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर कीजिए। तो मिलते हैं अगले एक नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन बाय बाय।